क्या आप अपने एंड्रॉइड और iOS के साथ वायरलेस कीबोर्ड अटैच करना चाहते हैं? हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो में मैं वायरलेस कीबोर्ड का रिव्यू करने वाला हूं। क्या आप भी वायरलेस कीबोर्ड सर्च करते हुए यहां पर आए हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। वायरलेस ब्लूटूथ। तो आइए आज मैं आपको वायरलेस कीबोर्ड का रिव्यू कराने वाला हूँ। ये देखें वायरलेस कीबोर्ड। इस वायरलेस कीबोर्ड के लिए आपको सिंपली जस्ट दो सेल रिक्वायर्ड है कि दो आपको सेल रिक्वायर होते हैं। वायरलेस बिल्कुल स्लिम स्मार्ट। आप इसकी बिल्ड क्वालिटी देख सकते हैं कि ये बिल्ड क्वालिटी बिल्कुल स्लिम एंड स्मार्ट वायरलेस कीबोर्ड है। इसकी बिल्कुल जो है थिकनेस जो है बिल्कुल बारीक थिकनेस है। आपके पास जो है ब्लूटूथ डिवाइस हो, सिंपली आप इसमें सेल प्लग इन करते हैं और उसके बाद अपने लैपटॉप की डिवाइस या आपका मोबाइल फोन, अपने मोबाइल के साथ आप सिंपली इसको अटैच कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये देखें, मैं अभी इसको लैपटॉप के साथ इसके यहाँ पर अटैच करूँगा। सिंपली जो है आप लैपटॉप हम सिंपली जो है यहाँ पर हम देखेंगे कि सिंपली आप इस वक्त देख रहे होंगे यहाँ पर आप अपनी लैपटॉप का ब्लूटूथ सेंटर जो है सो ब्लूटूथ को ऑन करेंगे और सिंपली आप इसमें जो है इसमें सेल प्लग इन कर देंगे। और फिर जैसे ही आप इसमें सेल प्लग इन करेंगे और यहाँ पर ब्लूटूथ डिवाइस पे आप जाएंगे, यहाँ पर सिंपली इस वक्त आप जैसे ही आप जो है इसको ब्लूटूथ की इसमें सेल आप इंसर्ट करेंगे। उसके बाद आप अपना ब्लूटूथ डिवाइस इसमें एक सिंपली माइनर सा सिंपली सा इसमें एक आप यहाँ पर देख सकते होंगे, यहाँ पर एक छोटा सा जो है यहाँ पर पावर ऑन ऑफ का बटन स्विच दिया गया है और एक यहाँ पर कनेक्ट का बटन है। सिंपली आप जब सेल इंसर्ट कर लेंगे उसके बाद आप सिंपली इसके पावर का बटन ऑन करेंगे। उसके बाद आप सिंपली जो है आपने इस पावर के बटन को ऑन करना है और इसको आपने स्विच किया। ये आपने देखें यहाँ पर लाइट जो है ग्रीन लाइट जो है आपको अगर नज़र आ रही हो, यहाँ पर ग्रीन लाइट जो है, एक मिनट में आपको इसकी ग्रीन लाइट दिखा देता हूँ। ग्रीन लाइट आप ये देख सकते होंगे, ये देखें आप इसकी, ये देखें ग्रीन लाइट आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि इसमें ग्रीन लाइट ब्लिंक होने लग गई। तो जैसे ही जो है ये इसकी जैसे ही आप इस पे जाएंगे ग्रीन लाइट होगी। यहाँ पर आपकी डिवाइस जो है आप अपनी ब्लूटूथ डिवाइस में यहाँ पर जाएंगे। आप यहाँ ब्लूटूथ डिवाइस या ऐड ब्लूटूथ डिवाइस पे जाएंगे। ऐड यहाँ से न्यू सर्च डिवाइसेस आपका कर लेगा। जैसे आप ये देख रहे हैं यहाँ पर आपको यहाँ पर जो है हमारे पास ये जैसे ही आप यहाँ पर ये आपको इसका पिन देगा। आप अपनी ये इस पे पिन इंसर्ट करेंगे तो ये कनेक्ट हो जाएगा।